हम भी दरअसल अल्लामा इकबाल के कहने के मुताबिक, आपके फरमान के मुताबिक शाहीन थे, मगर हम गुलामों जैसी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। हम अपने आप को पहचान नहीं पाते। इकबाल भी इकबाल से आगाह नहीं है, कुछ इसमें तमस्खर नहीं, वल्लाह नहीं है। ये मसजूद मलाइक इंसान ज़िल्लत की पस्तियों में जा गिरा। इसे अपने आप को पहचानने की ज़रूरत है। आइए आज से हम भी अपने अंदर का शाहीन उसको जगाएं और शाहीन वाली परवाज़ करें, ना कि मुर्गियों की तरह एक डरबे में और दाना चुगने में सारी ज़िंदगी गुजार दें।